बुखारी मुस्लिम में हदीस है, किसी मुसलमान को कोई दुख दर्द अंदेशा भी पहुंचता है, ज़हनी टेंशन भी, टेंजेबल नहीं, नॉन टेंजेबल चीज, हत्ता कि उसके पांव में कांटा भी चुभ जाए, इसके बदले भी अल्लाह उसके गुनाहों को माफ कर देता है, उसके दर्जात बुलंद होते हैं। तो तकलीफें तो आती हैं, और नबियों पे भी आई, उनके मानने वालों पे भी आई। तकलीफ के बगैर तो अल्लाह ने छोड़ना नहीं है। अलबत्ता हर बंदे का टेस्ट डिफरेंट है। किसी को अल्लाह ताला बे औलाद रख के आजमाएगा, किसी की जवान औलाद छीन के आजमाएगा, किसी की जवान औलाद को नाफरमान बना के आजमाएगा, किसी से उसकी बिनाई लेके उसको आजमाएगा, किसी को के गुर्दे फेल करके उसको आजमा लेगा। हर बंदे पे आजमाइश डिफरेंट है। और ये याद रखें, ये जितनी आजमाइशें हैं ना, ये अल्लाह ताला ने पहले लोहे महफूज पे लिखी हुई है।